हेलो एवरीवन, नमस्ते। कैसे आप सब? चलिए आज बात करते हैं स्नोरिंग की। जो लोग खराटे से बहुत ज्यादा परेशान हैं उनके लिए ये वीडियो है। एंड आप अपने खराटे को कैसे बंद करोगे, मैं आप लोगों को योग में एक एक्सरसाइज और एक प्राणायाम के बारे में बताने वाला हूं कि कैसे अब आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। देखिए, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। पहले हम ये जान लेते हैं कि ये खराटे का प्रॉब्लम होता क्यों है। जैसे जैसे एज बढ़ती है हमारे थ्रोट की जो अंदर की मसल है वो वीक हो जाती है। जब वो मसल वीक और शिथिल और लूज हो जाती है तो जब हम श्वास लेते हैं, श्वास लेते लेते अंदर की जो लूज मसल है, जो एयरवेज वाली मसल है, वो लूज हो जाने की वजह से वो वाइब्रेट करती है। उस वाइब्रेशन की साउंड होती है स्नोरिंग। वो बहुत तेज साउंड होती है, उसकी वजह से बहुत ज्यादा लोग परेशान होते हैं। और जो लोग साथ में सो रहे होते हैं, बगल में सो रहे होते हैं, वो लोग भी बहुत डिस्टर्ब होते हैं। आज उसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ बहुत अच्छे से। और दूसरा रीजन है जब जो लोग स्मोकिंग बहुत ज्यादा करते हैं, जो लोग वाइन बहुत ज्यादा पीते हैं, शराब बहुत ज्यादा पीते हैं, उसकी वजह से भी मसल नींद में ज्यादा रिलैक्स हो जाती है अंदर की। और जो एयरवेज है वो ज्यादा नैरो हो जाता है, उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। दूसरा रीजन है कि जो थ्रोट के चारों तरफ की जो जो फैट है, ये गर्दन की चारों तरफ का जो फैट है वो बिल्कुल भी नहीं लेके आना है, इसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होती है अनहेल्दी लाइफस्टाइल की वजह से। और एक्सरसाइज बहुत जरूरी है इसके लिए। अब मैं जो एक्सरसाइज बताने वाला हूँ वो ध्यान से देखिएगा, वो एक्सरसाइज को करना कैसे है। जो पहली एक्सरसाइज है, देखिए मैं अपने पाम को अपने कलर बुल के नीचे रख रहा हूं और हल्का सा इसको मैं नीचे दबा के रख रहा हूं, प्रेस करके रख रहा हूं। मैं अपने चिन्ह को ऊपर की तरफ कर लूंगा, ठीक है। अब मैंने मुंह को इस तरीके से खोलना बंद करना है। यहाँ के अंदर की जो मसल है उनको खिंचाव देना है, उन मसल को एक्टिव करना है, उसकी एक्सरसाइज है। देखिए, आप देख पा रहे होंगे बहुत जबरदस्त खिंचाव है थ्राउट की मांसपेशियों के ऊपर। हल्का सा प्रेस इसलिए करना है ताकि आपके अंदर की मांसपेशियों तक एक्सरसाइज का खिंचाव पड़े। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है ये। दूसरा, आप राइट साइड लेके जाओगे, राइट साइड हल्का सा प्रेस करोगे, चिन्ह को लेफ्ट साइड लेके जाना है, राइट साइड प्रेशर देना है और फिर से अपने मुंह को चलाना है, साइड की मसल को स्ट्रेच कराना है इस तरीके से। ये ठीक है। 20 टाइम्स सेंटर में, 20 साइड राइट साइड, 20 साइड लेफ्ट साइड। अब इस तरीके से देखिए, मैं राइट साइड लेके गया हूं, मैंने प्रेस करके रखा अपने हाथ को, यहां की मांसपेशियों को खिंचाव देना, एक्सरसाइज करनी है। ये एक्सरसाइज करनी है आपको 20 20 एंड 20 टाइम्स, ठीक है। जो अब नेक्स्ट जो प्राणायाम बताने वाला हूं, प्राणायाम का नाम है उज्जाई प्राणायाम। इसको डिफरेंट वे में करना है। कैसे करना है, फिर से मैं अपने कलर बोन को हल्का सा प्रेशर दूंगा और चिन्ह को ऊपर की तरफ लेके जाऊंगा, हल्का सीलिंग की तरफ देखूंगा। अब मैंने इन गर्दन की मांसपेशियों को टाइट करना है और इनहेल करते करते साउंड निकालने की कोशिश करनी है थॉट से, ठीक है। देखिए, ये एक्सरसाइज है। मतलब आपने इनहेल करते करते अपने गर्दन की मांसपेशियों को संकुचित करना है, टाइट करना है, अंदर तक खिंचाव डालना है और आवाज निकालने की कोशिश करनी है। इससे स्नोरिंग का, खराटे का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। ये एक्सरसाइज भी और ये प्राणायाम भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसी से खराटे बंद होते हैं। अब
इसका प्रैक्टिस, इसका खाने से कोई लेना देना नहीं है। आप किसी भी टाइम इस प्रैक्टिस को कर सकते हैं और इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर पहुंचा दीजिएगा जो लोग अब कराटे से बहुत ज्यादा परेशान हैं, और अपनी लाइफस्टाइल को सुधारने की कोशिश कीजिए और थोड़ा सा वजन को कम कर कीजिए, गर्दन के चारों तरफ के फैट को मत आने दीजिए। एंड मेरे वीडियो को उन लोगों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा जो लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं। लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। थैंक यू।